गाइज आपने ट्रेन में तो जरूर सफर किया होगा और अगर आपने नोटिस किया होगा तो ट्रेन के लास्ट बोगी के पीछे यह क्रॉस का सिंबल दिया गया होता है। पर क्या आपने कभी सोचा है कि यह सिंबल क्यों रहता है? डोंट वरी, मैं आपको बताता हूँ। जब ट्रेन स्टेशन पर आकर खड़ा होता है या पास हो रहा होता है तो रेलवे अधिकारी ट्रेन के पीछे दिए गए इस सिंबल को चेक करते हैं। इससे उन्हें यह मालूम हो जाता है कि ट्रेन के सभी बोगी ट्रेन से जुड़े हुए हैं। अगर ये सिंबल नहीं रहेगा तो इसका मतलब यह है कि ट्रेन का कुछ बोगी पीछे छूट गया है। गाइज अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।